ये देख लो रे मेरे भाई अभी की वीडियो, लंबाई देखो माशाल्लाह बच्चे की, कम से कम 20 केजी का बच्चा है भाई, अभी 1 मंथ का ही है। काना की क्वालिटी, आँख नाक बिल्कुल माँ पे ही है मेरा भाई, ये चेक कर सकते हो। लंबाई देखो बच्चे की भाई, पहले लंबाई चेक करो। ये देखो सारा मामला लंबाई पे आके रुकता है मेरा भाई, ये देखो।